It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. Yes, hello everyone. So welcome to the interview question series. और आज हम लोग जो question discuss करने वाले हैं, that is from transportation engineering. तो एक transportation engineering का बहुत common सा question रहता है interview में, that is super elevation. तो we will talk about the super elevation और जो चीजें आपसे interview में discuss की जा सकती, all the things we are going to cover. So let's start the discussion, or before starting the class, let me introduce myself for those who are watching this class first time. So I am Chhatish Sachan. I have completed my MTech in structures. As you can see, I will deal with the transportation engineering, surveying and RCC. This is my referral code, that is KK Aston. With the help of this code, you all can activate your free plan. So for that, just download the Unacademy app and use this code to activate your free plan. In the free plan, what you will get? You will get access to the special classes of all the educators. आप quizzes attempt कर सकते हैं. Live test series will be there and Unacademy Combat. You can participate in the Unacademy Combat just by activating your free plan. So for that, download the app and activate your free plan. And you can also plan your subscription for Effective Study, Plus and Iconic. In the case of Plus, what you will get? Live classes will be there. Crash courses will be there. Weekly test will be provided to you. Every fourth class on the Plus platform will be related to your doubt. Subject we are going to cover in both language, English and Hindi. RIB will be there. Rank improvement batches will be there. And you can also plan for the Iconic. In the case of Iconic, what you will get? So whatever features I have explained for the Plus, they are already included in the case of Iconic. In addition to Plus features, you will get study planner will be there. Personal coach, personal mentor will be provided to you. Study material will also provided to you in the case of Iconic. Study booster sessions will there and personalized test analysis will be there.
तो दीज आर द फीचर्स ऑफ प्लस एंड आइकोनिक सब्सक्रिप्शन. दिस इज द डिटेल ऑफ द न्यू बैच. तो अभी आपका नया बैच स्टार्ट हुआ फॉर गेट 2022 और गेट 2023. यू कैन स्टार्ट योर प्रिपरेशन विद दीज बैचेस. दिस इज द डिटेल ऑफ द लेटेस्ट बैच ऑफ द गेट 2022 एंड 2023. यू कैन पार्टिसिपेट इन द टेस्ट सीरीज. दिस इज एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर ऑल ऑफ यू. तो गेट और ESE के लिए और SSC JEE एग्जाम के लिए आपकी टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो चुकी है. तो यू कैन फॉलो दिस शेड्यूल और आप इन सभी टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं. फॉर डेट जस्ट डाउनलोड द ऐप एंड एक्टिवेट योर फ्री प्लान. दिस इज माई अकेडमी प्रोफाइल लिंक. यू कैन फॉलो दिस प्रोफाइल टू गेट रेगुलर अपडेट्स अबाउट ऑल माई अपकमिंग स्पेशल क्लासेस. एंड यू ऑल कैन ज्वाइन दिस टेलीग्राम ग्रुप. यू विल गेट ऑल द PDFs ऑफ द यूट्यूब क्लासेस एंड यू विल ऑल्सो गेट द लिंक ऑफ माई ऑल अपकमिंग क्लासेस. These are the Facebook pages. All of you can join these pages to get connected with us. And this is the most common question you can expect in an interview. That is, what is super elevation? So just try to understand what is super elevation. Basic baatein iski kya hai. So super elevation ki requirement kya? Whenever we will design the horizontal curve. Jab kabhi bhi hum horizontal curve ki baat karte. So horizontal curve we are providing on the road for changing the direction. डायरेक्शन को चेंज करने के लिए आप हॉरिजॉन्टल कर्व डिजाइन करते हैं. और जैसे ही हॉरिजॉन्टल कर्व डिजाइन करेंगे देयर विल बी अ एंट्री ऑफ द आर. एक रेडियस की बात होने वाली है और इस रेडियस की वजह से क्या होने वाला है, देयर विल बी अ सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन दैट इज गोइंग टू बी V² / R. अगर सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन होगा तो वहां पर होने वाला सेंट्रीफ्यूगल फोर्स दैट इज गोइंग टू बी MV² / R. अब इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की टेंडेंसी क्या है आप सभी को पता है. तो फॉर एग्जांपल दिस वाज द कर्व और ये आपके एक सर्कुलर कर्व है. द रेडियस इज आर एंड ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ द सेंट्रीफ्यूगल फोर्स विल ट्राई टू एक्ट ऑन द व्हीकल और व्हीकल के में एक्ट करने के बाद क्या करने वाला है, इट विल ट्राई टू मूव द व्हीकल इन द आउटवर्ड डायरेक्शन. तो इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से दो प्रॉब्लम आपको जनरेट होती है. वन, इसकी टेंडेंसी होगी कि ये व्हीकल को ओवरटर्न करना चाहेगा. तो ड्यू टू द पी फोर्स देयर विल बी द ओवरटर्निंग ऑफ द व्हीकल और वहां पर लेटरल मूवमेंट भी होगा आपके व्हीकल का. तो इस लेटरल मूवमेंट दैट विल बी इन द आउटवर्ड डायरेक्शन एंड दैट विल क्रिएट यू द डिस्कम्फर्ट. तो अब इन प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने के लिए, ओवरटर्निंग के इफेक्ट को और लेटरल मूवमेंट के इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए वी आर प्रोवाइडिंग द सुपर एलिवेशन. वी आर डिजाइनिंग द सुपर एलिवेशन ऑन द रोड. तो सुपर एलिवेशन बोलिए, कैंट बोलिए, बैंकिंग बोलिए, सबका मतलब एक ही है. तो अब सुपर एलिवेशन का मेन गेम क्या है, एज यू कैन सी इन दिस केस दिस इज द आउटर एज ऑफ द रोड एंड दिस इज द इनर एज ऑफ द रोड. एज यू कैन सी वी हैव प्रोवाइडेड द आउटर एज ऑफ द रोड विद रिस्पेक्ट टू द इनर एज एट हायर एलिवेशन. आपने इनर एज के रिस्पेक्ट में आउटर एज को हायर एलिवेशन पर प्रोवाइड कर रखा है जिसकी वजह से आप ओवर टर्निंग और लेटरल मूवमेंट की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं इन द केस ऑफ हाईवे. इसीलिए इसी कंसेप्ट को आप बोलते हैं सुपर एलिवेशन. एग्जाम में आपसे कई बार क्या होता है, एग्जाम में आपसे कई बार इनका पूछा जा सकता है कि फॉर्मूला. तो जनरली हम लोग तीन फॉर्मूले की बात करते हैं. वन इज गोइंग टू बी वन प्लस ई प्लस एफ अपॉन वन माइनस ई एफ इज इट गोइंग टू बी V² / 127 R वेयर ई इज योर सुपर एलिवेशन, एफ इज द लेटरल फ्रिक्शन कोएफिशिएंट, V is the speed in kmph, R is the radius in meter. दूसरा सुपर एलिवेशन की आप बात करते हैं, that is the equilibrium super elevation, जहां पर आपने बोला था the pressure or the reaction on the inner and outer wheel is going to be same. तो we can define the equilibrium super elevation like E equilibrium will be equal to V² / 127 R. We are not considering the lateral friction coefficient in the case of equilibrium super elevation. और तीसरे सुपर एलिवेशन की बात करें तो दैट इज गोइंग टू बी योर डिजाइन सुपर एलिवेशन. तो रोड पे फॉर मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशन कौन सा सुपर एलिवेशन आप प्रोवाइड करने वाले हैं, फॉर मिक्स्ड ट्रैफिक कंडीशन एंड दैट इज गोइंग टू बी योर डिजाइन सुपर एलिवेशन. द वैल्यू ऑफ द डिजाइन सुपर एलिवेशन विल बी इक्वल टू ई डिजाइन विल बी इक्वल टू V² / 225 R. तो एज पर IRC रोड पे आप ये डिजाइन सुपर एलिवेशन प्रोवाइड कर सकते हैं. तो ये फॉर्मूले आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं. और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन रहता है, व्हाट आर द IRC गाइडलाइन रिलेटेड टू द सुपर एलिवेशन. वी आर नॉट गोइंग टू प्रोवाइड द एक्सेसिव सुपर एलिवेशन बिकॉज एक्सेसिव सुपर एलिवेशन प्रोवाइड करने की वजह से ई और टेन थीटा प्रोवाइड करने की वजह से प्रॉब्लम क्या है, देयर विल बी डिस्कम्फर्ट फॉर द स्लो मूविंग व्हीकल. तो स्लो मूविंग व्हीकल को लेटरल इनवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट पॉसिबल है अगर हम बहुत ज्यादा सुपर एलिवेशन या फिर ई या फिर टेन थीटा प्रोवाइड कर रहे हैं.
तो आईआरसी हैज रिस्ट्रिक्टेड द वैल्यू, और क्या वैल्यू रिस्ट्रिक्ट करी गई तो ये गाइडलाइंस में इंपॉर्टेंट है। तो किसी भी रोड पे मिनिमम सुपर एलिवेशन जो होने वाला दैट विल बी इक्वल टू द कैम्बर ऑफ द रोड, तो उस रोड के कैम्बर के बराबर होगा। इफ यू आर प्रोवाइडिंग द सुपर एलिवेशन इन द केस ऑफ प्लेन एंड रोलिंग टर्न, प्लेन और रोलिंग टर्न की बात करें तो ई मैक्सिमम दैट वी कैन प्रोवाइड एज पर आईआरसी दैट इज गोइंग टू बी 7%। अगर हिली टेरेन में आप डिजाइनिंग कर रहे हैं फॉर हिली टेरेन, और यहाँ पर एक कंडीशन और है कवर्ड विथ स्नो, कवर्ड विथ स्नो, अगर वहां पर स्नो है इन दैट केस द ई मैक्स विल बी योर ई मैक्स इज गोइंग टू बी 7%। नेक्स्ट केस हिली कवर्ड नॉट विथ स्नो, अगर वहां पर स्नो नहीं है इन दैट केस द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द सुपर एलिवेशन दैट कैन बी इक्वल टू 10%। और इन द केस ऑफ अर्बन एरिया, अर्बन एरिया के केस में सुपर एलिवेशन की जो वैल्यू आपको आईआरसी ने प्रोवाइड की है दैट इज गोइंग टू बी द 4%। और एक चीज आपको हमेशा ध्यान रखा, दैट इज द लेटरल फ्रिक्शन कॉफिशियंट फॉर डिजाइनिंग। तो लेटरल फ्रिक्शन कॉफिशियंट की अगर बात करें फॉर डिजाइनिंग, तो एज पर आईआरसी द वैल्यू वी आर गोइंग टू कंसिडर दैट इज 0.15। तो इतनी बातें कम से कम आपको पता होनी चाहिए सुपर एलिवेशन के बारे में, और ये बहुत फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन है आपके किसी भी इंटरव्यू में। यस, तो आई होप द डिस्कशन इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। तो दिस वॉज द टूडेज इंटरव्यू डिस्कशन क्वेश्चन। वी विल कम विद द अनदर क्वेश्चन इन द नेक्स्ट क्लास। तो ऐसे क्वेश्चन के साथ हम लोग मिलते रहेंगे। कीप लर्निंग एवरीवन। यस, सो इफ यू वॉन्ट टू ज्वाइन द प्लस बैचेस, यू ऑल कैन ज्वाइन द प्लस बैचेस जस्ट बाई विजिटिंग द अनअकेडमी ऐप और वेबसाइट। सेलेक्ट योर गोल, द एग्जाम यू वॉन्ट टू प्रिपेयर फॉर एस गेट एंड डी एस सी। सेलेक्ट द टाइप ऑफ सब्सक्रिप्शन यू वॉन्ट टू टेक, तो हेयर आई एम एक्सप्लेनिंग फॉर द प्लस। Then select the duration, you can go for the 12-month or 18-month subscription. You can also plan your subscription for 24-month. The long-term subscription, as you can see, is going to be economical for you. You all can use my referral code, that is KKS10. While completing your subscription process with Unacademy, you will get 10% off on your subscription cost just by applying this code. Same process you can follow in the case of Iconic. You can go for the 12-month and 24-month subscription. तो मेक श्योर वेन एवर यू आर गोइंग टू कंप्लीट योर सब्सक्रिप्शन प्रोसेस विद अनअकैडमी यू आर यूजिंग दिस कोड टू अवेल 10% ऑफ ऑन योर सब्सक्रिप्शन कॉस्ट। ज्वाइन दिस टेलीग्राम ग्रुप दैट इज अनअकैडमी गेट एंड ईएससी सी। इन दिस ग्रुप यू विल गेट ऑल द पीडीएफ्स एंड द इंपॉर्टेंट क्लास लिंक्स। दीज आर द सम बेस्ट चैनल्स फ्रॉम वेयर यू कैन स्टार्ट योर लर्निंग। और सिविल की क्लासेस आपकी इस चैनल पर चल रही है। यस, यू कैन ऑल्सो रिकमेंड दिस चैनल टू योर अदर ब्रांच फ्रेंड्स सो दैट दे कैन ऑल्सो स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द वेरियस एग्जाम। So thank you everyone. This was all about for the today's discussion. Do like and share the content. Subscribe the channel. Keep learning. Thank you everyone.